हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम कमेंट के ऊपर रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं। तो पहले सब्सक्राइबर है, आप देख सकते हैं, रघु जी वाला सब्सक्राइबर है। ये सब्सक्राइबर ने कहा है, पूछा है, प्लेटिना 110 डिस्क इनका बाइक है, प्लेटिना 110 डिस्क यानी सीसी की बाइक है। इन्होंने कमेंट में पूछा, जब अगर 2 जन या 3 जन ऐसा बैठते, ज़्यादा लोड वाला चीज़ बैठते हैं तो बाइक में कट कट की आवाज़ आ जाती है। ज़्यादा लंबा मैं ज़्यादा पढ़ूंगा नहीं, कट कट की आवाज़ आती है। लेकिन सिंगल बैठते हैं तो उस समय आवाज़ कम होती है, यानी आवाज़ कम आती है, कट कट की आवाज़ ज़्यादा नहीं आती सिंगल बैठते तभी। लेकिन ज़्यादा लोड होने के बाद आवाज़ आ जाते हैं। इन्होंने सर्विस भी किया है, ऐसे कहा है कि 3 महीना हो गया बाइक परचेज करके, खरीदी करके 2 सर्विस हो गया, उसके बाद ये प्रॉब्लम चालू हो गया। तो इसके ऊपर हमें रिप्लाई देना है। और एक बात इन्होंने कहा है, इनका सर्विस सेंटर में काम भी किया है, तो वहाँ पर फिर से जाके वो मिले और कहा है एक्सेल का प्रॉब्लम है, चेंज करना पड़ेगा। एक्सेल बोले तो जो व्हील होता है उसके बीच में प्रॉब्लम होता है, चेंज जो अटकते हैं वो हिसाब से स्प्रॉकेट उसका प्रॉब्लम है एक्सेल का, ऐसे इन्होंने कहा है। तो इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इन्होंने मेरा वीडियो देखा था तो रिप्लाई देते। तो दोस्तों, बाइक कौन सी भी है, अगर लोड होती है तो उस समय आवाज आता है कट कट का, और लोड अगर निकल जाता है, कम होता है, सिंगल बैठते तो आवाज नहीं आता। तो इसका एक ही कारण है, आपका जो सस्पेंशन होता है स्प्रिंग वाला पीछे की व्हील के दोनों बाजू का, इसको थोड़ा ऊपर उठा दो, हाँ, सॉल्व हो जाएगा। सेकंड सब्सक्राइबर है दोस्तों, एक सब्सक्राइबर है नितिन नेगी। नितिन नेगी सब्सक्राइबर, इन्होंने कहा है, सर मेरी बाइक जब हाई आरपीएम पर या चढ़ाई पर जाती है तो कभी कभी कट कट की आवाज आ जाती है, ऐसे मतलब है। तो दोस्तों, यहाँ पर कहने का मतलब है हाई आरपीएम पर चली जाती है चढ़ाई के जाते समय, हाई आरपीएम जाने की जरूरत नहीं। आरपीएम कभी बढ़ेगा, आप जितना ज्यादा रेस दोगे तो आपका बाइक का आरपीएम बढ़ेगा। जितना गियर है, अंदाजा क्या हो रहेगा, आपको अप जाना है तो आपको सेकंड या थर्ड गियर में जाना पड़ेगा, डायरेक्टली टॉप गियर या थर्ड गियर में नहीं जाना। कैसे होता है, सभी गियर का एक लिमिट होता है भागने का, कौन से स्पीड में कौन सा गियर चाहिए वो लिमिट होता है। आपको ऊपर जाते समय जैसे चढ़ाई में जाना पड़ेगा तो उस समय आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड गियर का कोशिश करें, सेकंड गियर में आपको रखना पड़ेगा, तो ये आवाज नहीं आएगा। इन्होंने कहा था, सर मेरी बाइक जब हाई आरपीएम या चढ़ाई पर जाते तो कट कट की आवाज होती है, आपका सही मात्रा में गियर रखे और सही मात्रा में रेस दे तो कट कट की आवाज नहीं आएगी।